साम्राज्य सामान्यांचा असामान्य आवाज मोदींनी बावीस अब्जाधीश बनविले आम्ही कोट्यावधी गरिबांना लखपती बनविणार सोलापुरात राहुल गांधी यांचा घोषणांचा वर्षाव महालक्ष्मी योजनेच्या माध्यमातून देशातील सर्व गरीब कष्टकरी महिलांच्या खात्यात दरवर्षी एक लाख रुपये टाकणार तसेच श्रीमंताच्या मुलामुलीप्रमाणे प्रत्येक पदवीधर मुलाला ऑपरेटिशचा अधिकार मिळवून देणार हे करताना त्यांना वर्षा लाख रुपयेही देणार आहे मोदींनी या देशात केवळ बावीस अब्जाधीश बनविले मात्र आम्ही देशात आता कोट्यावधी लखपती बनविणार आहोत केंद्रात आमचे सरकार येतात शेतकऱ्यासाठी कर्जमाफीचा निर्णय घेतला जाईल शेतकऱ्यांच्या मालाला हमीभाव देण्याचा निर्णय घेतला जाईल अशा अनेक घोषणाचा वर्षाव काँग्रेस नेते राहुल गांधी यांनी बुधवारी सोलापूरच्या सभेत केला सोलापूर लोकसभा मतदारसंघातील काँग्रेसच्या उमेदवार प्रणिती शिंदे यांच्या प्रचारार्थ बुधवारी राहुल गांधी यांची जाहीर सभा पार पडली यावेळी राहुल गांधी यांनी नरेंद्र मोदी यांच्यावर टीका केली नरेंद्र मोदींनी आपल्या अब्जादिश मित्राचे सोळा लाख कोटी रुपयाचे कर्ज माफ केले आहे यावेळी व्यासपीठावर महाविकास आघाडीच्या उमेदवार प्रणिती शिंदे माजी केंद्रीय गृहमंत्री सुशीलकुमार शिंदे उज्ज्वला शिंदे काँग्रेसच्या प्रदेशाध्यक्ष नाना पाटोले काँग्रेसचे ज्येष्ठ नेते बाळासाहेब थोरात माडा मतदारसंघाचे उमेदवार धैर्यशील मोहिते पाटील माजी मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण धर्मराज काडाती निवडणूक प्रमुख प्रकाश इलगुळवार चेतन नरोटे माजी गृहराज्यमंत्री सिद्धाराम म्हैत्रे दिलीप माने नरसय्या मास्तर शिवसेना नेते अजय दासरी आमदार वजाहत मिर्झा वंचितचे उमेदवार अर्ज मागे घेतलेले राहुल गायकवाड उत्तमराव जानकर भगीरथी भालके अभिजित पाटील सुरेश हसापुरे बाबा मिस्त्री विश्वनाथ चाकोते यांच्यासह अनेक नेत्याची प्रमुख उपस्थिती होती यावेळी महाविकास आघाडीच्या उमेदवार प्रणिती शिंदे बोलताना म्हणाल्या की भाजपने मागील दहा वर्षात सोलापूरला मागे नेले आपल्याला त्याचा बदला घेऊन सोलापूरला विकासाच्या वाटेवर न्यायचे आहे नरेंद्र मोदी ने 22 लोगों को सिर्फ 22-25 लोगों को लाखों करोड़ रुपए दिए हैं लाख करोड़ रुपए नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर 25 लोगों को दिए हैं कर्जा माफ करके सोलह लाख करोड़ रुपए कितने होते हैं मैं आपको बता देता हूं जितना पैसा मनरेगा को 24 साल चलाने के लिए लगता है या जैसे हमने कर्जा माफ किया था किसानों का यूपीए ने तो अगर आप वैसे अगर 24 बार कर्जा माफ करो किसानों का उतना पैसा नरेंद्र मोदी ने 22-25 लोगों को दिया है आप सोच ही नहीं सकते 24 साल का मनरेगा पैसा बाईस लोगों के भाइयों बहनों हालत ये हो गई है कि जितना पैसा 22 लोगों के पास है उतना ही पैसा 70 करोड़ हिंदुस्तानियों के पास है एक तरफ नरेंद्र मोदी के 22 मित्र और दूसरे तरफ सत्तर करोड़ हिंदुस्तानी दोनों के पास एक ही जितना धन दूसरा आंकड़ा देता हूं हिंदुस्तान के एक परसेंट लोगों के पास एक प्रतिशत लोगों के पास हिंदुस्तान का चालीस प्रतिशत धन ये हालत इसी है इसीलिए इतनी बेरोजगारी फैल रही है उन्होंने नोटबंदी की आपसे कहा काला घर मिटा दूंगा और पूरा का पूरा फायदा उन्हीं बाईस पच्चीस लोगों का हुआ उसके बाद जीएसटी गलत जीएसटी लागू की पांच अलग अलग टैक्स किसानों पर टैक्स लगा दिया पता नहीं आपको मालूम या नहीं जितनी जीएसटी आप देते हो उतनी ही जीएसटी अदानी देता है तो दे। आप जानते हो इस बात को नहीं आपसे हो वो आपने जो शर्ट खरीदी वो कितने की खरीदी आपने दो सौ अगर अदानी वही शर्ट खरीदता तो जितनी जीएसटी आपने अपने जेब से दी उतनी ही जीएसटी वो देता है आपकी आमदनी हजारों में उसकी आमदनी हजारों करोड़ों में है और जितनी जीएसटी आप देते हो, उतनी जीएसटी वो देता है अब सवाल उठता है जीएसटी का जो आपका धन है जो आपके जेब में से निकल रहा है उसका होगा क्या कहा जाएगा वो धन नरेंद्र मोदी जी ने साफ कर दिया उनके दस सालों में वो पूरा का पूरा पैसा बीस पच्चीस लोगों के हाथ में उन्होंने दे दिया उन्होंने अरबपति बनाए हैं तीस चालीस उन्होंने अरबपति बनाए हैं अब मैं आपको बताता हूं कांग्रेस क्या करने जा रही है उन्होंने बीस पच्चीस अरबपति बनाए करोड़ों लाखपति बनाने जा रहे हैं अब आप कहोगे कैसे मैं आपको यह बताने आया हूं कि कांग्रेस पार्टी इंडिया गठबंधन चुनाव के बाद करोड़ों करोड़ों लाखपति कैसे बनाने जा रही है आप जानते हो कि हिंदुस्तान में महिला भविष्य की देखभाल करती है